क्या आपको पता है कि अगर आप धरती को ड्रिल करना शुरू करोगे तो आपको क्या क्या देखने को मिलेगा? सबसे पहले जैसे जैसे आप गहराई में जाते जाएंगे तो आपको 1000 मीटर में कामुका लैब देखने को मिलेगी, जहां डार्क मैटर से रिलेटेड एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं। और 2000 मीटर की गहराई में चाइना का सबसे बड़ा न्यूक्लियर बंकर है और इसके नीचे दुनिया की सबसे डीपेस्ट केव 2200 मीटर नीचे है। और 4000 मीटर की गहराई में दुनिया की सबसे बड़ी गोल्ड माइने हैं, जहाँ का टेम्परेचर लगभग 60 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाता है। और लास्ट में जब आप 12000 मीटर की गहराई में जाएंगे तो आपको इंसानों द्वारा खोदा गया दुनिया का सबसे बड़ा बोरहोल दिखने को मिलेगा।